ये माया से गई है हां हां आवाज नहीं आ रहा है देखो थोड़ा हिल गया नहीं ना चलने पहले नहीं ना चलने पहले यह हमारा पहला वोट था बहुत अच्छा अनुभव रहा क्योंकि हमें भी एक देश के लिए अपना वोट देना मतलब बहुत अच्छा फील हुआ देते वक्त कि हम भी कुछ महत्व रखते हैं देश के विकास में नई पीढ़ी से नई पीढ़ी जो है नौ मतदार है उनसे क्या कहेंगे आप हम बताएंगे कि समय से समय निकाल कर जरूर वोट दें क्योंकि हर एक वोट की अपनी एक कीमत होती है तो आपका नाम क्या है नमस्कार दोस्तों मैं तुलसी सेन ग्राम निवासी बरबसपुरा जिला गोंदिया मेरा पहला मतदान था मुझे बहुत अच्छा लगा कि मतलब मैंने वोटिंग दिया पहला वोट था और ये सब प्रेरित मतलब आज में जो देश देश में जो कुछ भी चल रहा है उसके हिसाब से मुझे लगा कि वोट देना बहुत ज़रूरी है विकास होना चाहिए जैसे मतलब जो भी अभी चल रहा है बहुत लोग नौकरियां नहीं मिल रही है किसी को ये सब और पॉल्यूशन वगैरह प्रदूषण बहुत सब जगह फैला हुआ है लेकिन देश को विकसित होते हुए जो देख है अभी दस साल से वही आगे मतलब चलना चाहिए और आप लोग भी सब वोट करें जितने ज़्यादा वोट दोगे उतनी ज़्यादा देश का विकास होगा जनतेला मी एवढंच आवाहन करू इच्छितो की ह्या लोकशाहीच्या पर्वामध्ये सगळ्यांनी सहभाग घ्यावा आणि सर्वांनी मतदान करावं जर या देशाची लोकशाही टिकून ठेवायची असेल तर प्रत्येकाला एक मत देण्याचा अधिकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी भारतीय संविधामध्ये केलेला आहे आणि ही लोकशाही त्याच्यामुळे या देशामध्ये नांदत आहे आणि लोकशाही कायमस्वरूपी या देशामध्ये नांदावी असं सगळ्यांना वाटत असेल तर प्रत्येक नागरिकांनी जरूर मतदान करावं मी पण या विसामायातील आमगाव या बूथवर मतदान माझ्या सहकुटुंब केलेलं आहे आणि मी सगळ्यांना आवाहन करतो सगळ्यांना विनंती करतो की प्रत्येकाने न चुकता या लोकशाहीच्या प्रभावामध्ये आपण मतदान करावं आणि या देशाची लोकशाही टिकून ठेवा